और मैं तो फ्री पार के बंद पड़े झूले पर जमा हूँ मैं। बारिश की बूंदें आज भी आहिस्ता आहिस्ता टपकती है, जिस वक्त ने उन्हें चलना तो सिखा दिया हो, मगर भूलना नहीं। मैंने तुम्हें खून के बाद ये जाना। कहरे जुदाई शूर नहीं करती, कुछ रख्सतियां दरवाजे नहीं भटकती, वो बस आहिस्ता आहिस्ता रोजमर्रा की जिंदगी से अपना हंसा वापस ले लेती है। पहले पैगामात कम होते हैं, फिर बातों की गर्मी, फिर इंतजार, और एक दिन इंसान को एहसास होता है कि जिस शख्स के बगैर एक शाम भी अधूरी लगती थी, वो अब महीनों से मौजूद नहीं। मुझे याद है तुम ही मेरे बहुत पसंद थे, रंग बरंगी रोशनियां दूर से सुनाई देती मौसीकी, और लोगों के हुजूम में बच्चों की बेसख्ता हंसी। तुम हर झूले को देखकर उस पर बैठने की जिद करते थे, और मैं तुम्हारी जिद पर हंस दिया करता था। मुझे क्या मालूम था कि एक दिन वही झूलों की तरह मेरा दिल भी एक ही जगह पर आकर रख जाएगा। तुम्हारे साथ मैंने पहली बार महसूस किया था का सुकून हमेशा खामोश जगहों में नहीं मिलता। कभी कभी वो एक मखसूस शख्स की मौजूदगी में मिलता है, चाहे अर्द गर्द कितनी ही आवाजें क्यों न हो। तुम्हारे साथ शूर भी खूबसूरत लगता था, और तुम्हारे बाद खामोशी भी बोझ बन गई। मुझे अब भी याद है एक शाम तुमने मुझसे पूछा था, अगर हम एक दूसरे को बहुत देर से मिलते तो। मैंने कहा था तब भी मैं तुम्हें पहचान लेता। तुम मुस्कुरा कर बोले थे, और अगर बहुत जल्द बिछड़ जाते मैंने हंसकर जवाब दिया था, फिर भी तुम ही चाहता। शायद उस वक्त मुझे अंदाजा नहीं था कि मैं सच बोल रहा हूं, क्योंकि तुम चले गए और मोहब्बत फिर भी बाकी रहे।
तुम्हारे बाद मैंने लोगों के दरमियान रहना सीख लिया, मगर अपने दिल के घर एक हल्की सी दीवार भी बना ली। अब मैं सबको अपनी बुरी कहानी सुनाता, क्योंकि बाज़ ज़ख्म वज़ाहत नहीं चाहते, सिर्फ एहतराम चाहते हैं। और बाज़ नाम उतने मुक़द्दस हो जाते हैं कि उन्हें बार बार ज़बान पर लाना मुनासिब नहीं लगता। रात के उस लम्हे में जब बारिश की आवाज छत पर बजती है और नींद खिड़की के बाहर कहीं खो जाती है, मैं अक्सर सोचता हूँ कि क्या मोहब्बत का सबसे खूबसूरत हंस मिल जाना था, या वो लम्हा जब हमने पहली बार दिल से यकीन किया था कि कोई हमें समझता है। शायद जवाब दोनों नहीं, शायद मोहब्बत की खूबसूरती उस खलस में होती है जिसके साथ हम किसी को चाहते हैं, बगैर ये जाने कि अंजाम क्या होगा। मैं तुम्हें वापस मांगना छोड़ दिया है, मगर तुम्हारे लिए दुआ करना नहीं, क्योंकि मोहब्बत में आखिरी रूप शायद दुआ ही होता है, जहां इंसान अपने हंसे की ख्वाहिश छोड़ देता है और सिर्फ दूसरे की खैर मांगता है। और तुम मेरे और मैं तफरी पार के बन पड़े झूले पर जमा हूँ मैं, बारिश की बूंदे आज भी आहिस्ता आहिस्ता टपकती है, जिस वक्त ने उन्हें चलना तो सिखा दिया हो, मगर भूलना नहीं। मैंने तुम्हें खून के बाद ये जाना, कहरे जुदाई शूर नहीं करती, कुछ रख्सतियाँ दरवाजे नहीं भटकती, वो बस आहिस्ता आहिस्ता रोज़मर्रा की जिंदगी से अपना हंसा वापस ले लेती है। पहले पैगामात कम होते हैं, फिर बातों की गर्मी, फिर इंतजार, और एक दिन इंसान को एहसास होता है कि जिस शख्स के बगैर एक शाम भी अधूरी लगती थी, वो अब महीनों से मौजूद नहीं। मुझे याद है तुम ही मेरे बहुत पसंद थे,
रंग बरंगी रोशनियां दूर से सुनाई देती मौसीकी, और लोगों के हुजूम में बच्चों की बेसख्ता हंसी। तुम हर झूले को देखकर उस पर बैठने की जिद करते थे, और मैं तुम्हारी जिद पर हंस दिया करता था। मुझे क्या मालूम था कि एक दिन वही झूलों की तरह मेरा दिल भी एक ही जगह पर आकर रख जाएगा। तुम्हारे साथ मैंने पहली बार महसूस किया था का सुकून हमेशा खामोश जगहों में नहीं मिलता। कभी कभी वो एक मखसूस शख्स की मौजूदगी में मिलता है, चाहे अर्द गर्द कितनी ही आवाजें क्यों न हो। तुम्हारे साथ शूर भी खूबसूरत लगता था, और तुम्हारे बाद खामोशी भी बोझ बन गई। मुझे अब भी याद है एक शाम तुमने मुझसे पूछा था। अगर हम एक दूसरे को बहुत देर से मिलते तो मैंने कहा था तब भी मैं तुम्हें पहचान लेता। तुम मुस्कुरा कर बोले थे, और अगर बहुत जल्द बिछड़ जाते मैंने हंसकर जवाब दिया था फिर भी तुम ही चाहता। शायद उस वक्त मुझे अंदाजा नहीं था कि मैं सच बोल रहा हूं, क्योंकि तुम चले गए और मोहब्बत फिर भी बाकी रहे। तुम्हारे बाद मैंने लोगों के दरमियान रहना सीख लिया, मगर अपने दिल के घर एक हल्की सी दीवार भी बना ली। अब मैं सबको अपनी बुरी कहानी सुनाता, क्योंकि बाज़ ज़ख्म वज़ाहत नहीं चाहते, सिर्फ एहतराम चाहते हैं, और बाज़ नाम उतने मुक़द्दस हो जाते हैं कि उन्हें बार बार ज़बान पर लाना मुनासिब नहीं लगता। रात के उस लम्हे में जब बारिश की आवाज छत पर बजती है, और नींद खिड़की के बाहर कहीं खो जाती है, मैं अक्सर सोचता हूं कि क्या मोहब्बत का सबसे खूबसूरत हंस मिल जाना था, या वो लम्हा जब हमने पहली बार दिल से यकीन किया था कि कोई